मिथ और फैक्ट। बच्चा जब हिकअप्स करता है, हिचकियाँ लेता है, तो उसको ब्रेस्ट फीड कराना चाहिए या उसको पानी पिलाना चाहिए जिससे हिचकियाँ रुक जाए। पेरेंट्स, ये मिथ है। अगर आपका बच्चा हिकअप्स करता है उसका मतलब आपका बच्चा जब दूध पीता है, दूध के साथ बहुत ज़्यादा एयर ले लेता है, तो जब एयर ज़्यादा हो जाती है तो बच्चा हिकअप्स करता है। तो अगर बेबी हिकअप्स करता है तो आपको बर्प अच्छी तरह से करना है। आप बर्प करेंगे, बच्चा बर्प लेगा एंड हिकअप्स बंद हो जाएंगे। शेयर योर एक्सपीरियंस। थैंक यू।